अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं ए न्यूज। मैं हूं हफ्सा मिन्हास। बुलेटिन का आगाज करेंगे हेडलाइंस से। नैब ने असासाजात रेफरेंस केस में साबिक सदर आसिफ अली जरदारी की बरियत का फैसला लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया। सवाबी के मुख्तलिफ इलाकों में कानून नाफिज करने वाले इदारों का सर्च ऑपरेशन, 120 मुश्तबा अफराद गिरफ्तार, बड़ी तादाद में असलहा भी बरामद। दहशतगर्दी के खिलाफ दुनिया हमारी मदद करना चाहती है तो जरूर करे, लेकिन तरीका हमारा होगा। फौजी ताकत से अफगानिस्तान में क़याम अमन महज खाम ख्याली है। चेयरमैन ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल जुबैर महमूद हयात का आलमी बरादरी को दो टोक पैगाम। कराची में दहशतगर्दों के गिर्द घेरा मजीद तंग, गुलिस्तान जौहर में पुलिस की कार्रवाई, कलअदम तहरीके तालिबान के 7 दहशतगर्द गिरफ्तार, असलहा भी बरामद। और समंदरी तूफान काटिया ने भी जोर पकड़ लिया। तूफान खलीज मैक्सिको की जानिब बढ़ने लगा। कैटेगरी 5 की शिद्दत वाला तूफान इरमा कल फ्लोरिडा से टकराएगा।